हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। वेलकम टू लॉजिक पाठशाला। आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे 12 अक्टूबर के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस। तो चलिए बिना देरी से वीडियो को शुरू करते हैं। और देखिए, जितने क्वेश्चंस मैं आपको कराती हूँ ना, चाहे वीडियो थोड़ी सी लेंथी क्यों ना हो जाए, बट यहाँ पे आपको क्वेश्चन के साथ साथ बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है, इसलिए वीडियो को आप लोग कंप्लीट ज़रूर देखा करें। तो चलिए शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट के साथ। मंजिलें उन्हें नहीं मिलती जिनके ख्वाब बड़े होते हैं, बल्कि मंजिलें उन्हें मिलती हैं जो जिद पर अड़े होते हैं। देखिए, ख्वाब तो हम सभी देखते हैं, ड्रीम्स तो सभी देखते हैं, अब चाहे वो छोटे हों या बड़े हों। लेकिन अगर हमारे ड्रीम्स भी बड़े हों, तब तक हमें मंजिल नहीं मिलेगी जब तक हमारे अंदर एक ज़िद नहीं होगी उसको पूरा करने की। वो ज़िद आपके अंदर होनी चाहिए। अब आपके ख्वाब कितने भी बड़े क्यों ना हो, अगर अंदर ज़िद है, अगर अंदर एम है, आपके लक्ष्य है, आपके अंदर कॉन्फिडेंस है उसको पूरा करने की, तो वो चीज़ आपको लाइफ में ज़रूर मिलेगी। और इसी के साथ आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। अरे ये क्या आ गया, बिल्कुल आप सही समझे कि आज आपको नोबेल प्राइज़ की वीडियो मिल जाएगी, क्योंकि सारे के सारे नोबेल प्राइज़ की अनाउंसमेंट हो चुकी है। जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज इस टॉपिक पे बन सकते हैं और ऐसी वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगी, तो डेफिनेटली आज इस वीडियो को ज़रूर चेकआउट करिएगा। आफ्टरनून के टाइम पे आपको ये वीडियो मिल जाएगी और इसके लिए आप लोगों को नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर ऑन करना पड़ेगा। तो जितनी वीडियोस होती हैं उन सभी के नोटिफिकेशन आपके पास आ जाएगी। तो चलिए वीडियो क्लास की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है। इंडियन नेवी ने पार्टिसिपेट किया है अभी हाल ही में इन द सेकेंड फेज ऑफ मालाबार एक्सरसाइज। ये जो मालाबार एक्सरसाइज का दूसरा फेज़ है, बताना है कि ये कौन सी कंट्रीज़ के साथ में इंडिया इसे पार्टिसिपेट करेगी। तो यहाँ पे देखिए, आप सभी को पता है कि जो क्वेड कंट्रीज़ हैं वो मालाबार में पार्टिसिपेट करती हैं। यहाँ आंसर हो जाएगा, देखो, जापान, ऑस्ट्रेलिया एंड यूएसए। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही आंसर है। तो एक तो कंट्री हो गई आपकी इंडिया, सेकंड जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए। ये चारों जो कंट्रीज़ हैं ये मालाबार में पार्टिसिपेट करती हैं। इसका फर्स्ट फेज़ ऑलरेडी हो चुका था। कब हुआ था, देखो, ये अगस्त के टाइम पे। कहाँ पे हुआ था? फिलीपींस सी में हुआ था, ये भी ध्यान रखिएगा। इसका जो ये सेकेंड फेज़ है ये 12 से यानी आज से शुरू हो गया है, 15 तक चलेगा। और कहाँ पे होगा? ये बे ऑफ बंगाल में होगा। तो क्वेश्चन आर वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोगों को डेफिनेटली सारा ध्यान रखना है। क्वेश्चन पहले फेज से भी पूछ सकते हैं क्योंकि ये इसी साल पे कंडक्ट हुआ है। अब बात करते हैं हम लोग मालाबार एक्सरसाइज की। देखो, मालाबार एक्सरसाइज जब स्टार्ट हुई थी ना, तब इसमें 4 कंट्रीज नहीं थी, सिर्फ और सिर्फ ये इंडिया और यूएसए के बीच में शुरू हुई थी। कब? 1992 में। ठीक है। इसके बाद इसमें 2015 में, देखो ये क्या है, JMSDF मतलब जापान मैरीटाइम सेल्फ डिफेंस फोर्स। तो इसने ज्वाइन किया मालाबार को एज अ परमानेंट मेंबर के तौर पर। कब? 2015 में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उसके बाद 2020 वाला जो एडिशन हुआ था ना, उसमें ऑस्ट्रेलिया की नेवी ने पार्टिसिपेट किया था। तो अब 4 कंट्रीज जो है वो मालाबार एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करती है। आई होप सो कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब देखो, यहाँ थोड़ी सी चीज़ें आपको मिलेंगी अभी रिसेंट में जो एक्सरसाइज हुई है। सबसे पहले यहाँ पे देखो क्या है, 6th एडिशन ऑफ इंडिया और यूके, इनके बीच में अजय वॉरियर नाम की एक्सरसाइज हुई अभी। इसके बाद देखो, श्रीलंका के साथ हुई मित्र शक्ति एक्सरसाइज। इसका कौन सा एडिशन हुआ? 8th एडिशन हुआ। ये अम्पारा श्रीलंका में ही हुई है। और इंडो नेपाल यानी इंडिया और नेपाल के बीच में सूर्य किरण एक्सरसाइज हुई थी। इसके बाद ध्यान रखो, 6th एडिशन हुआ था SCO, संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जो इसका इन्होंने कंडक्ट कराया था, पीसफुल मिशन एक्सरसाइज। इसका 6ठा एडिशन हुआ था। इंडिया आर्मी के जो चीफ हैं उनका एक कॉन्क्लेव, आप कह लो कि एक तरीके की ये बैठक आप कह सकते हो कि 8th एडिशन हुआ था। और इसमें सेम वही चीज़ ही है। और इसमें देखो, जो ये इंडो नेपाल के बीच में सूर्यकिरण एक्सरसाइज हुई थी, इसका कौन सा एडिशन हुआ था? 15वां एडिशन हुआ था। एक्सरसाइजेस के से क्वेश्चन आपके डेफिनेटली एग्जाम में ज़रूर बनेंगे, तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में है, इंडिया हैज़ एग्रीड। भाई, भारत ने अभी कौन से देश के लिए एक सहमति व्यक्त करी है कि वो 200 मिलियन USD का लाइन ऑफ क्रेडिट देगा, ताकि वहाँ पे जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हैं उनको सपोर्ट दिया जा सके। तो ये कौन सी कंट्री के लिए भारत एग्री हुआ है? तो यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा किर्गिस्तान। ठीक है। तो किर्गिस्तान को देगा भारत ये 200 मिलियन का लाइन ऑफ क्रेडिट, 200 मिलियन USD का लाइन ऑफ क्रेडिट। लाइन ऑफ क्रेडिट के बारे में बहुत बार आपको बता चुकी हूँ।
बात करते हैं इन प्रोजेक्ट्स की। तो देखो यहाँ पे अगर हम बात करें, जो डिसीज़न लिया गया है ना, जो इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर हैं, आपके लिए एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है एस जयशंकर, वो अभी किर्गिस्तान की विजिट पर गए थे। उसी दौरान जो है वो ये डिसीज़न लिया गया और वहाँ पे जाके उन्होंने बहुत कोर्डियल कंस्ट्रक्टिव टॉक करी है। किसके साथ? जो उनके काउंटर पार्ट थे, कौन? रसलन कज़ाकबेक, ठीक है, इनके साथ बहुत ही एक तरीके से कंस्ट्रक्टिव टॉक हुई और उसमें डिसीज़न लिया गया है कि किर्गिस्तान में जो प्रोजेक्ट वहाँ पर शुरू हो रहे हैं, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, उनको सपोर्ट करेगी इंडिया और उसके लिए वो 200 मिलियन यूएसडी का है लाइन ऑफ क्रेडिट देगी। मतलब आपके यहाँ अगर प्रोजेक्ट शुरू है तो आप उस प्रोजेक्ट का कुछ परसेंट इंडिया को दे सकते हो, जिससे वो जो अमाउंट है वो आप रिटर्न कर पाओगे। इस तरीके से लाइन ऑफ क्रेडिट में अमाउंट को वापस कर दिया जाता है, ठीक है। बात करते हैं किर्गिस्तान की। सो कैपिटल ऑफ किर्गिस्तान क्या है? बिश्केक, और यहाँ पे किर्गिस्तान सोम करेंसी है। ये आप लोकेशन देख सकते हो, ये है पूरी की पूरी किर्गिस्तान की लोकेशन, ठीक है। इधर इसके कौन सी कंट्री है? चाइना। नीचे आपको मिलेगी साउथ में तजिकिस्तान, वेस्ट की तरफ है उज्बेकिस्तान, और इधर आप ऊपर की तरफ देख सकते हो ये पूरी की पूरी कौन सी कंट्री है? नॉर्थ में कजाकिस्तान, ठीक है। तो ये आसपास की कंट्रीज आप लोग ध्यान रखो, किसके आसपास है? ये किर्गिस्तान के। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है निर्मला सीतारमण इज़ ऑन अ वीक लॉन्ग यूएस ट्रिप। भाई ये अभी अमेरिकी यात्रा पर है। अब बताना है कि वहाँ पर जाकर ये कौन कौन सी मीटिंग्स को, जो एनुअली मीटिंग है, उनको अटेंड करेंगी। क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से रखा है। क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता था, डायरेक्ट मीटिंग का नाम दे के पूछ लेते कि इस मीटिंग को भारत की तरफ से कौन अटेंड करेगा। तो एग्जाम में क्वेश्चन कई बार घुमा के भी बन जाता है। सो देखिए यहाँ पर आंसर होगा बोथ ए एंड बी, यानी जो वर्ल्ड बैंक हो गया और जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, इनकी एनुअल मीटिंग हो रही है और इस एनुअल मीटिंग को अटेंड कौन करेंगी? निर्मला सीतारमण जी अटेंड करेंगी, ठीक है। इसके साथ साथ G20 की जो फाइनेंस मिनिस्टर की और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स की मीटिंग है उसको भी अटेंड करेंगी। ऑल्सो ये इंडिया यूएस इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल डायलॉग को भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगी। तो काफ़ी सारी चीज़ों में पार्टिसिपेट कर रही हैं, सो ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे दो ऑर्गेनाइजेशन की बात आती है, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम वर्ल्ड बैंक की, ठीक है। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा वॉशिंगटन DC में। अच्छा, इसके प्रेसिडेंट कौन है? तो डेविड मालपास जो है वो इसके प्रेसिडेंट है, ठीक है। सेकेंड थी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसके हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर भी आपको वॉशिंगटन में ही मिलेगा। 1945 में स्थापना हुई है। और बात करते हैं इसके मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? तो क्रिस्टलीना जॉर्जीवा इसकी मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। किसकी? IMF की। तो ये बेसिक सी नॉलेज है जो आप लोगों को ध्यान होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट से। हु रिसेंटली बिकेम द ब्रिटिश हाई कमिश्नर टू इंडिया फॉर अ डे। भाई एक दिन के लिए भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त तो कौन बनी? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे अदिति माहेश्वरी। बिल्कुल, ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर। अगर बात करें ये इंडिया की कौन सी स्टेट से बिलोंग करती हैं? राजस्थान से। क्वेश्चन ये भी बन सकता है। तो एक दिन के लिए इनको भारत में उच्चायुक्त बनाया गया, ब्रिटिश हाई कमिश्नर अपॉइंट किया गया है। इन्होंने कॉन्टेस्ट हुआ था हाई कमिश्नर फॉर द डे, उस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया और इंटरनेशनल डे ऑफ गर्ल चाइल्ड के अवसर पर, जो कि 11 अक्टूबर को मनाते हैं, उस अवसर पर इनको एक दिन का ब्रिटिश हाई कमिश्नर अपॉइंट किया गया। ये जो कॉन्टेस्ट होता है, देखो ये हर साल ऑर्गेनाइज होता है। 2017 से ये हर साल जो है वो ऑर्गेनाइज हो रहा है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने जो पेड़, मतलब एक तरीके से क्या कह लो कि ट्रिब्यूट, श्रद्धांजलि दी है किसको? उनकी 119th बर्थ एनिवर्सरी पर, 119वीं जयंती के अवसर पर मोदी जी ने किसे श्रद्धांजलि दी है हाल ही में? सो आंसर है जयप्रकाश नारायण जी को, ठीक है। ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर। 11 अक्टूबर के दिन देखो ये श्रद्धांजलि दी गई थी। ये आप फोटो देख सकते हैं, जयप्रकाश नारायण जी की फोटो है। देखो ये बहुत ही, मतलब एक तरीके से आप कह लो कि प्रमुख चेहरों में से एक थे क्विट इंडिया मूवमेंट में। ऑल्सो उनको याद किया जाता है जब इंदिरा गांधी के खिलाफ बहुत ज़्यादा ऑपोजिशन 1970 के टाइम पे चल रहा था, तो इंदिरा गांधी के खिलाफ
विपक्ष का इन्होंने नेतृत्व किया था, ठीक है। तो उस दौरान भी इनको काफ़ी ज़्यादा उसकी चीज़ के लिए याद किया जाता है। इनको 1999 में पोस्टमसली मतलब मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, जो कि इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, ठीक है। तो ये इनका थोड़ा बहुत इनके बारे में है, क्या क्या इनके फेमस इन्होंने काम किए हैं। और ध्यान रखिएगा इनकी जयंती कौन सी थी, ये भी पूछ सकते हैं आप लोगों से। 119वीं। अच्छा, श्रद्धांजलि किसने दी, क्वेश्चन ये भी बन सकता है, तो नरेंद्र मोदी जी ने दी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने लाइफ उन्नति जो है वो इसकी अनाउंसमेंट करी है शुरुआत के लिए। तो आंसर हो जाएगा भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस, ठीक है। भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस। अभी लाइफ उन्नति में क्या होगा, देखो इसमें लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल स्टेबिलिटी दी जाएगी। इसमें आपको डुअल बेनिफिट दिए जाएंगे, सेविंग के भी और प्रोटेक्शन के भी, ठीक है। इसके अलावा इसमें कुछ प्लान भी हैं, जैसे कि आपको होल लाइफ इनकम ऑप्शन भी मिल जाएगा, इसमें मनी बैंक ऑप्शन मिल जाएगा, इमीडिएट इनकम वाला ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो काफ़ी सारे बेनिफिट इस के दौरान दिए जाएंगे, तो ध्यान रखिएगा। इसको लॉन्च या स्टार्ट किसने किया है, भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने, ठीक है। अगला है द सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कैंपेन शुरू किया, इस कैंपेन का नाम रखा है मिशन 100 डेज। आखिरकार ये कैंपेन किस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए है, तो आंसर हो जाएगा कोविड-19। बिकॉज अब कोविड-19 ऐसा नहीं है कि देखिए स्टॉप हो गया है, अभी भी इसके केसेस मिल रहे हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने सोचा कि कैंपेन शुरू करते हैं, क्योंकि फेस्टिव सीज़न आने वाला है, उस दौरान लोग एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा मिलते भी हैं। और थोड़ा बहुत ऐसा लोगों को लग रहा है कि कोविड कम हो गया है, लेकिन अभी भी देखो, अगर हम बात करते हैं संडे के डेटा के अकॉर्डिंग, इंडिया में जो एक्टिव कोविड-19 के केसेस है वो अराउंड 2,30,971 है। तो जब तक ये कंप्लीट ज़ीरो नहीं हो जाता, तब तक हम नहीं बोल सकते हैं कि कोविड समाप्त हो गया है, इसलिए आप सभी भी ध्यान रखें। देखो, क्वेश्चन एक तरीके से और बन सकता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोविड-19 को अभी एक तरीके से कंट्रोल करने के लिए कौन सा मिशन का नाम भी पूछ सकते हैं, तो मिशन 100 डेज, ठीक है। अगला है, इंडियन रेलवेज ने लॉन्च की है हाउ मेनी, कितनी लंबी दूरी की मालगाड़ियाँ। जो देखो, फ्रेट ट्रेन मतलब हो गया मालगाड़ियाँ, ठीक है। तो ये जो मालगाड़ियाँ होंगी, जो नॉर्मल मालगाड़ी होती है, उनसे भी ये ट्वाइस और मल्टीपल टाइम जो है वो लंबी होंगी। तो अभी हाल ही में देखो, जो इंडियन रेलवे हैं, उन्होंने 2 मालगाड़ियाँ यहाँ पर लॉन्च करी हैं। अब इन मालगाड़ियों का नाम आप लोगों से एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो देख लीजिए यहाँ पर। पहला है त्रिशूल और दूसरा है गरुड़। एग्ज़ाम में मैं डेफिनेटली बोल रही हूँ, यहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा कि मालगाड़ियों का नाम बताओ। त्रिशूल और गरुड़ ये 2 लंबी मालगाड़ियाँ हैं, नॉर्मल जितनी होती हैं उनसे भी 2 टाइम्स मल्टीपल टाइम्स ये लंबी है। अच्छा, लंबी मालगाड़ियों का क्या बेनिफिट होता है, तो देखिए लंबी मालगाड़ी की में क्या होता है ना, जो हमें कैपेसिटी की प्रॉब्लम होती है कि क्रिटिकल सेक्शन, कभी सिचुएशन पड़ गई या सेक्शन ऐसा हो गया, तो वहाँ पे हम इजीली उन मालगाड़ियों को यूज़ भी कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे इफेक्टिव सॉल्यूशन है इसके, जो ये ट्रेन प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। तो 2 ट्रेन्स हैं, नाम भी ध्यान रखिएगा। अगला है मार्टिन जे शेरवन, अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है। बताना है कौन से फील्ड से संबंधित है, तो ऑप्शन देखिए, इनमें से जो करेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा राइटिंग। ये इनका जो संबंध है वो लेखन कार्य से है, राइटिंग से है। और एक फेमस ये एटॉमिक वेपन, आप कह लो कि स्कॉलर ऑफ एटॉमिक वेपन को इन्होंने क्या किया था, एक तरीके से विद्वान माने जाते हैं। और ये अपनी अमेरिकन प्रोमेथीज के लिए बहुत जाने जाते हैं, जो 2005 में पब्लिश हुए थे। ऑल्सो ये पुलित्जर अवार्ड से भी इनको सम्मानित किया गया है, ठीक है। अगला है, विच ऑफ द फॉलोइंग बिकेम द फर्स्ट स्टेट्स इन द कंट्री टू इंट्रोड्यूस मोबाइल कोड यूनिट्स। सो मोबाइल कोड यूनिट को शुरू करने वाला देश का पहला राज्य, या 2 राज्य हैं, मैं 2 राज्यों ने एक साथ शुरू किया है। सो देखिए, 2 राज्यों के नाम बताने हैं, सो आंसर हो जाएगा तेलंगाना और उत्तराखंड, ठीक है। सो तेलंगाना उत्तराखंड ने, दोनों राज्यों ने इसको शुरू किया है। दोनों राज्य बन गए हैं पहले राज्य जिन्होंने मोबाइल कोड यूनिट को शुरू किया है। अब इसका उद्देश्य क्या है, देखो इसका उद्देश्य ये शुरू क्यों किया गया है, क्योंकि देखिए महिलाओं और जो चाइल्ड विक्टिम्स हैं, है ना, उनके जो विटनेस होते हैं, या और आप कह लो कि डॉक्टर, मेडिकल के जो डॉक्टर, चिकित्सा जो प्रैक्टिशनर्स होते हैं, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स होते हैं, उनकी डिमांड पर कि सारी चीज़ों की ना रिकॉर्डिंग भी तो होनी चाहिए ना, तो उस चीज़ के लिए मोबाइल कोड यूनिट को स्टार्ट किया गया है। तो मोबाइल कोड यूनिट फैसिलिटी का मतलब हो जाएगा फॉर सब
ऑर्डिनेट कोड्स, ठीक है। सब ऑर्डिनेट कोड के लिए इसका काफ़ी ज़्यादा मतलब होगा, तो इन चीज़ों के लिए इसको स्टार्ट किया गया। अब यहाँ पे देखो 2 स्टेट की बात आती है, हम बात करते हैं उत्तराखंड की। सबसे पहले तो इसकी फॉर्मेशन कब हुई थी, 9 नवंबर 2000 को। ये यूपी से अलग हुआ था और बना था देश का 27वां राज्य। फेमस लेक यहाँ पर देखो है चेनाब है, भीमताल लेक है, बारादशर लेक है, हेमकुंड लेक है, नैनी लेक। यहाँ के जो मेजर फेस्टिवल हैं वो मनाए जाते हैं बसंत पंचमी, हरेला, नंदा देवी फेयर, रमन और मकर संक्रांति। ये फेमस फेस्टिवल हैं कहाँ से, उत्तराखंड से। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, देखिए क्लोव फ्रॉम विच डिस्ट्रिक्ट हैज़ रिसीव द जोग्राफिकल इंडिकेशन टैग। किस जिले के लौंग को अभी हाल ही में जीआई टैग मिला है, तो डिस्ट्रिक्ट का नाम बताना है हमें। तो डिस्ट्रिक्ट का नाम है कन्याकुमारी। अगर स्टेट पूछ लें आप लोगों से तो स्टेट कौन सी है, तमिलनाडु। भाई तमिलनाडु का एक डिस्ट्रिक्ट है कन्याकुमारी, जहाँ पे क्लोव बहुत फेमस है, जिसको अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है, ठीक है। और जो अदर जीआई टैग की बात करते हैं तमिलनाडु राज्य से, देखिए जैसे कोवलपिट्टी कदलाई मिठाई को मिला, थंजावुर का जो नेती वर्क है इसको भी जीआई टैग मिला हुआ है, और अरुम्बुर वुड कार्विंग को भी जीआई टैग मिला हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। जीआई टैग पे अगर आपने वीडियो नहीं देखी हो तो ये जो वीडियो है वो आप लोगों को मिल जाएगी करंट अफेयर्स टॉपिक्स में। प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें सारे आपके करंट अफेयर्स के टॉपिक की वीडियोस वहाँ पे आपको मिलेगी, तो ज़रूर आप इसको चेकआउट करें। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, हु हैज़ बीन अपॉइंटेड एज अ चीफ जस्टिस ऑफ राजस्थान हाई कोर्ट। भाई कौन बन गया अभी हाल ही में, तो देखिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अकील कुरैशी, ठीक है। अकील कुरैशी अपॉइंट हुए हैं राजस्थान के चीफ जस्टिस। चीफ जस्टिस पे भी देखिए आप लोगों को जल्द ही वीडियो मिल जाएंगी, क्योंकि काफ़ी सारे चीफ जस्टिस का ट्रांसफ़र किया गया है एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, सो डेफिनेटली आपको वीडियो मिलेगी। देखो मोहम्मद रफ़ीक की बात करते हैं, ये हिमाचल प्रदेश के जो हाई कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस अपॉइंट हुए हैं। इसके साथ विश्वनाथ सोमेदेर, इनको अपॉइंट किया गया है सिक्किम में। इसके बाद नेक्स्ट है ए.के. गोस्वामी, इनको अपॉइंट किया गया है कहाँ पे, छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। इससे पहले राजस्थान की बात कर लेते हैं। तो देखो राजस्थान को जाना जाता है लैंड ऑफ महाराजास के नाम पे, है ना, और ये लार्जेस्ट स्टेट है अगर हम बात करें इन टर्म्स ऑफ एरिया। पॉपुलेशन में कौन है आपका, ओके सॉरी फॉर दैट, पॉपुलेशन की बात करते हैं तो पॉपुलेशन में आपका यूपी हो जाएगा। राजस्थान में देखो पॉपुलर सिटीज़ के नाम ना आपके कलर्स के नेम पे हैं, जैसे जयपुर को पिंक सिटी कहते हैं, जो जयपुर को डिनोट किया गया है पिंक कलर से। जोधपुर ब्लू सिटी, उदयपुर को बोलते हैं वाइट सिटी, और झालावाड़ को बोलते हैं पर्पल सिटी। राजस्थान में एक हिल स्टेशन है, वो भी कौन सा है, माउंट आबू। क्लियर, चलिए। इसके बाद है दिल्ली वीकेंड जो लीग है 2021-22 की जो लीग है, ये इसको बताना है किसने लॉन्च किया है। सो अनुराग ठाकुर, जिनके पास स्पोर्ट मिनिस्ट्री है इस टाइम पे, उन्होंने इसको लॉन्च किया है। और ये जो लीग होगी, अगर बात करें कहाँ पे खेली जाएगी, तो ये खेली जाएगी मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में, ठीक है। तो इसमें 36 टीम हैं जो compete करेंगी ट्रॉफी के लिए, ओके। आप शॉर्ट न्यूज़ को कवर करते हैं तो इकोनॉमिक की फील्ड में भी देखिए अनाउंस हो गए हैं। विनर कौन है, डेविड कार्ड, जोशुआ एंग्रिस्ट एंड ग्विडो इम्बेंस, ठीक है। अब इनको क्यों दिया गया है, देखो इनमें से देखो जो डेविड कार्ड हैं ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में हैं, और इनको फॉर हिज एम्पिरिकल कंट्रीब्यूशन टू लेबर इकोनॉमी के लिए दिया गया है। इसके अलावा जो अदर हाफ हैं उन कौन कौन है, देखिए जोशुआ एंग्रिस्ट, ये इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी कैम्ब्रिज में है। ग्विडो इम्मेंस, ये स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में है। इनको दिया गया है फॉर देयर मेथोलॉजिकल कंट्रीब्यूशन टू द एनालिसिस ऑफ कैजुअल रिलेशनशिप, ठीक है। तो कैजुअल रिलेशनशिप के एनालिसिस के लिए जो उनका कंट्रीब्यूशन है, मेथोलॉजिकल जो उन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया है, उसके लिए इनको दिया गया है। तो इन तीनों को संयुक्त रूप से इकोनॉमिक की फील्ड में नोबेल प्राइज़ दिया गया। तो वीडियो आज ज़रूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। इसके बाद देखिए कौन क्या है, एस्ट्रोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया कन्फर्स आर्यभट्ट अवार्ड, किसे दिया गया है भी आर्यभट्ट अवार्ड, जी सतीश रेड्डी जी को दिया गया है। इनका जो आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन रहा है एस्ट्रोनॉटिक्स की प्रमोशन में, भाई अंतरिक्ष यात्रियों को बढ़ावा देने के लिए उन्होंने काफ़ी अपना योगदान दिया है, जिसके लिए उनको आर्यभट्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। अगला है देखो मलयालम के राइटर हैं जिनका नेम है बेन्यामिन, इनको अभी 45वें नंबर का वयालर रामावर्मा मेमोरियल लिटरेरी अवार्ड दिया गया है। अब देखो ये लिटरेरी अवार्ड है, मतलब ये साहित्य से रिलेटेड है, तो इनकी किसी लेखन कार्य के लिए इनको दिया गया होगा। तो इनकी बुक आई थी मंथा रिलिल 20 कम्युनिस्ट वर्षांगल, इस बुक के लिए ही इनको ये जो लिटरेरी अवार्ड है वो दिया गया है, ठीक है। अगला है देखो इंटरनेशनल डे ऑफ द गर्ल चाइल्ड, इसी दिन के अवसर पर एक दिन की
ब्रिटिश हाई कमिश्नर, अभी मैंने आपको क्वेश्चन बताया था। इसकी जो थीम है देखो, डिजिटल जनरेशन आर जनरेशन, ये इसकी थीम रखी गई है। ये दिन डिक्लेयर किया गया था यूनाइटेड नेशन के द्वारा। क्यों बनाते हैं, देखो इसमें गर्ल्स जो प्रॉब्लम को फेस करती हैं, एजुकेशन को लेके हो चाहे न्यूट्रिशन को लेके हो, कई बार आपने देखा होगा बाल विवाह को लेके बहुत दिक्कतें होती हैं, उनके लीगल और मेडिकल राइट्स, इन सभी इश्यूज़ के बारे में अवेयरनेस यानी लोगों को जागरूक किया जाता है इस दिन के तहत। इसके बाद है देखो सुचेता सतीश, ये 16 ईयर ओल्ड गर्ल हैं, केरला की ये रहने वाली हैं। इन्होंने अभी एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। इन्होंने 7 घंटे 20 मिनट में 120 लैंग्वेजेस में जो है वो गाना गाए हैं लगातार। ठीक है, दुबई में एक आप कह लो कि एक इंडियन कंसल्टेट था, वहाँ पे इन्होंने 7 आवर्स 20 मिनट में 120 लैंग्वेज में लगातार गाना गाया और इन्होंने एक बना दिया है गिनीज बुक रिकॉर्ड। इसके बाद देखो टर्किश ग्रैंड प्रिक्स हुई है और इसके विनर कौन रहे हैं, वोल्टरी बोटास, जो कि मर्सिडीज के रेसर हैं और फिनलैंड से बिलोंग करते हैं। वोल्टरी बोटास की इस सीज़न की ये पहली जीत है। इसी में सेकंड प्लेस पर मैक्स वर्स्टपेन रहे और सर्जियो पेरेज जो रहे वो इसमें तीसरी प्लेस पर रहे। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि टर्किश किसने जीता है, वोल्टरी बोटास ने इसको जीता है। तो चलिए ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। फटाफट से हम कल की चीज़ों को रिवाइज करते हैं। इंडिया और डेनमार्क ने कितने एमओयूज को एक्सचेंज किया है, तो आंसर हो जाएगा 4। तीसरी जो एनर्जी फॉर ग्रोइंग पार्टनरशिप हुई है किसके बीच में हुई है, इंडिया और यूके के बीच में। इंडिया और कौन सी कंट्री ने पेट्रोलिंग शुरू करी है कंट्रोल स्मगलिंग को लेके, तो आंसर हो जाएगा नेपाल। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने ऑल इंडिया ये जो सेमिनार है इसको ये आयोजित करेगा, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा DRDO। इसके बाद है इंडिया ने कौन से इंस्टीट्यूट ने एक एमओयू साइन किया है क्लीन गंगा के लिए, तो एमओयू अगर हम बात करें इंस्टीट्यूट का, तो इंस्टीट्यूट का नेम क्या है, वॉश। विच एप्लीकेशन जिसको लॉन्च किया गया है फॉर द डिजिटल मॉनिटरिंग ऑफ पोर्ट ऑपरेशंस के लिए, तो एप्लीकेशन का नाम की बात करते हैं तो माई पोर्ट ऐप उसका नेम है। व्हाट वाज द मिशन ऑफ नासा, तो नासा का जो मिशन है जो कि एस्ट्रॉइड पे रॉकेट एक शूट करेगा, उस मिशन का नाम है डार्ट। दून ड्रोन मेला, इसको हरी झंडी किसने दिखाई है, ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दिखाई है। कौन सी सेंट्रल फोर्स जिन्होंने लद्दाख में माउंटेन का नाम रखा है नोरबू बांगड़ू, पार्क नहीं है ये पीक है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ITBP। अगला है नया ग्रीनफील्ड चिपी एयरपोर्ट, ये इसका इनॉग्रेशन कहाँ पे किया गया है, महाराष्ट्र में। यूनेस्को के अकॉर्डिंग कौन सी इंडियन स्टेट है जहाँ पे सिर्फ एक टीचर है 2631 स्कूल्स में, तो यहाँ आंसर हो जाएगा कौन सा, तमिलनाडु। इसके बाद है नेशनल रिवर रेंचिंग प्रोग्राम, इसको लॉन्च किसने किया है, तो गुवाहाटी इसको यूपी ने लॉन्च किया है। माइग्रेटरी बर्ड डे कब सेलिब्रेट होता है, तो ये 2 बार सेलिब्रेट होता है। अभी जो हाल फिलहाल में सेलिब्रेट हुआ है वो 9 अक्टूबर को मनाया गया। कल आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था, देखिए मैंने प्रियम्बल से क्वेश्चन पूछा था, उसमें जो ऑप्शन नंबर A था जिसमें आपका सीरीज था, सीक्वेंस था CBDA यानी सोवरेन, सोशलिस्ट, सेकुलर, डेमोक्रेटिक एंड रिपब्लिक, ये लगातार जो है वो वर्ड्स आते हैं आपकी प्रियम्बल में। सो संदीप कुमार आपने बहुत अच्छा आंसर लिखा है, वेरी गुड। एंड पल्लवी कुमारी का भी आंसर बहुत अच्छा है। बाकी सभी स्टूडेंट भी जो आंसर करते हैं बहुत अच्छा करते हैं। आज के क्वेश्चन देखिए क्या है कि संविधान संशोधन के द्वारा जो दिल्ली है वो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बन गया है, तो संविधान संशोधन बताना है वो कौन सा था। अगर आपने पॉलिटी की वीडियो देखी होगी आपको डेफिनेटली आंसर पता होगा। इसके बाद है कौन से ईयर से इंडियन स्टेट को रिकॉग्नाइज किया जाने लगा है उनके भाषाई आधार पर यानी लिंग्विस्टिक बेसिस पर। तो ये थे आज की हमारी वीडियो। आशा करती हूँ कि आपके कॉन्सेप्ट सभी समझ में आ गए होंगे। मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।